मैं श्रीमती रश्मि तिवारी श्री मोहनलाल वर्मा माध्यमिक शाला नीलकंठेश्वर के कक्षा 7वीं 8वीं के बच्चे इंग्लिश में फोनेटिक्स पे इंग्लिश के 5th लेटर ई के साउंड्स पे चर्चा करते हुए। आई एम प्राची। ई के 5 साउंड्स होते हैं। फर्स्ट, I am Kushan Kant. EARN earth. नेक्स्ट, I am Nilopar. ELEPHANT elephant, HEN PEN pen. नेक्स्ट, I am Sanskriti. ESEEMOTION emotion. ESEPCHEAP team. नेक्स्ट, I am Isha. BRRDR. नेक्स्ट, I am Vishwas. EAR CLEAR clear and EAR near. नेक्स्ट, I am Nilopar. JEEP cheap DEEP deep. ओके, वेरी गुड, थैंक यू। इस तरीके से बच्चों का इंग्लिश में जो साउंड्स हैं वो क्लियर हुए, जिससे उनकी रीडिंग स्किल डेवलप हुई, उनका आत्मविश्वास बढ़ा और उस आत्मविश्वास का झलक उनके चेहरे पे, उनकी मुस्कान में देख रहे हैं। धन्यवाद।